السلام علیکم، آئی پلس ٹی وی اور گو بیز لیب کی جانب سے اس انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ پروگرام میں آپ سب کا استقبال ہے۔ یہ انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ پروگرام جو کہ ہم آرگنائز کر رہے ہیں رضوی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ میں، جس میں ہم بزنس آئیڈیا سے لے کر ایک انٹرپرائز سیٹ اپ ہونے تک سارے مراحل کو کور کر رہے ہیں۔ پہلے سیشن میں ہم نے بزنس اپارچونیٹیز، بزنس آئیڈیا جنریشن کے بارے میں سیکھا۔ اب ہم دوسرے سیشن میں آج کے دن بات کریں گے مارکیٹ ریسرچ کے۔ ناظرین، مارکیٹ ریسرچ بزنس آئیڈیا جنریشن کے بعد میں شروع ہوتا ہے۔ جب بھی ایک بزنس آئیڈیا ذہن میں آتا ہے، اس کے بعد میں اس کی فیزیبلٹی کہ یہ آئیڈیا مارکیٹ میں چل پائے گا یا نہیں، اس کے لیے ہمیں ایک مارکیٹ ریسرچ کرنا ہوتا ہے۔ مارکیٹ ریسرچ کرنے کے لیے سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے کہ ہمارے پاس میں نالج کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ایک انٹرپرینر کے لیے نالج، علم جو ہے وہ ایسٹ ہوتا ہے۔ جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا سورہ الزمر کی آیت نمبر 9 میں، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب، کیا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور نہیں رکھتے ہیں کیا وہ دونوں برابر ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نالج کی جو اسینشیل ہے، جو ضرورت ہے، وہ کافی ہے ہر چیز میں۔ یہاں ہم بات کر رہے ہیں مارکیٹ ریسرچ کے، اور ایک بار جب ہمیں نالج ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی ہمارے درجات کو بڑھاتا ہے، ہمیں ہمارے بزنس میں کامیابی دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم الدرجات، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو علم والے ہیں ان کے درجات کو بڑھاتا ہے۔ تو یہ ہوا مارکیٹ ریسرچ کے بارے میں نالج کی اہمیت۔ اب ایک بار جب ہمیں نالج ہو جاتی ہے تو اس کی رپورٹنگ، اس کے بارے میں کافی اہمیت آتی ہے بزنس سینس میں، اور اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی فرمایا الذی علم بالقلم، کہ ہم نے علم دیا قلم کے ذریعے، یعنی کہ اس کو لکھ کر ہمیں جو ہے چیزوں کو رپورٹ کے فارمیٹ میں آگے لے کر چلنا ہے۔ آج کے اس سیشن میں ناظرین، ہم ایک اہم تھیوری پر بات کریں گے جس میں ایک فلاسفر نے وائی، ہاؤ اینڈ واٹ کی تھیوری کا ذکر کیا ہے۔ اس میں وہ بتاتا ہے کہ جب ہم کوئی چیز کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں اس کا علم ہوتا ہے، کیسے کرنا چاہیے اور کیوں کرنا چاہیے۔ میں یہاں آپ لوگوں سے یہ چیز شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو تھیوری ہے، اگر ہم قرآن کی آیتوں پہ غور کریں تو دیکھنے میں یہ آتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ سورہ جمعہ کی جو آیت ہے فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، یہاں پر اس تھیوری کو اگر ہم انالائز کریں کہ ہمیں کرنا کیا ہے، کیا وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، کہ ہمیں رزق کی تلاش کرنا ہے، اور کیسے کرنا ہے، فَانْتَشِرُوا، زمین پر پھیل کر ہمیں رزق کی تلاش کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ ہمیں کامیابی مل جائے۔ تو ناظرین، آئیے اب ہم چلتے ہیں ہمارے دوسرے سیشن میں، جس میں ہم مارکیٹ ریسرچ کے بارے میں سیکھیں گے رضوی انسٹیٹیوٹ کے بچوں کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، سو ول اسٹارٹ دی سیکنڈ پارٹ سر مارکیٹ ریسرچ، کہ ایک بار آپ کا آئیڈیا ہو گیا، آپ نے اس کو ایسیس کر لیا، اب اس کی ہم مارکیٹ ریسرچ کرنے نکلیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے پہلے میں نے کہا تھا کہ ایک میں تھیوری شیئر کرنا چاہوں گا۔ ایک بک ہے، دیر از اے تھاٹ لیڈر، سائمن سنیک، ٹھیک ہے، اس کی بک ہے اسٹارٹ وتھ وائی، ٹھیک ہے، اور جو تھیوری اس نے ڈیولپ کیا ہے اس تھری گولڈن سرکلس کی تھیوری ہے اس کی، ٹھیک ہے، اور جو بک کا نام ہے وہ اسٹارٹ وتھ وائی اور بگن وتھ وائی جو ہے نا، ٹھیک ہے۔ نا اس کا یہ کہنا ہے کہ جو ٹپکلی ہم لوگ ہوتے ہیں نا، ہم سب جانتے ہیں کہ ہم کر کے آ رہے ہیں، واٹ، تو ہی ڈیفائنس اے سرکل، آؤٹر سرکل، جو بڑا سرکل ہوتا ہے، کہ بھائی وہ بڑا سرکل ہے واٹ کا، ڈبلیو ایچ اے ٹی، واٹ، کیا، کہ بھائی ہم جو کام کر رہے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ہم کر کے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں ہمیں پتہ ہوتا ہے، یا ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی واٹ، کیا کرنے جا رہے ہیں ہم، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر ایک انر سرکل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو چھوٹا ہے، اسے کہتے ہیں ہاؤ، ٹھیک ہے، کیسے کرنا، پہلے کیا کرنا پھر کیسے کرنا، اور جو انر موسٹ سرکل ہے، سب سے چھوٹا سرکل، ٹھیک ہے، وہ ہے وائی، کیوں کرنا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کو انٹرپرینر بننا ہے، کیا بننا، ٹھیک ہے، کیسے بننا،
और फिर क्यों बनना, क्यों जो होता है वाई, ये सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके किसी भी चीज़ में, जो है ना, ठीक है। तो ये उसकी थ्योरी है, उसकी बुक है बड़ी अच्छी, मतलब और उसका ये रिकमेंडेशन है कि भाई यू स्टार्ट विथ वाई, पहले आप ये करो भाई क्यों, वरना पहले आदमी करता ठीक है भाई मुझे MBA करना है, MMS करना है, ठीक है कैसे करना है, ठीक है इंस्टीट्यूट में एंट्रेंस देना है, एडमिशन लेना है, फीस पे करना है, 2 साल पढ़ाई करना है, ठीक है क्यों करना है, पड़ोसी ने किया, अब्बा ने बोला, यू नो ऑल दिस, इस तरह के एक कन्विंसिंग जो रीज़न होता है ना कि मुझे करना क्यों है वाई, अगर उसका आपको आंसर मिल गया ना जो कि कन्विंसिंग रीज़न है विच गिव्स यू द पर्पज ऑफ योर वॉट एवर यू आर डूइंग, ठीक है, देन इट कीप्स यू ऑलवेज मोटिवेटिंग। कभी ऐसा होता ना कि सर हम मोटिवेटेड नहीं हैं, हमें पता नहीं क्या है, कन्फ्यूजन है, एंजाइटी है, ठीक है, क्योंकि आपने अपने जो वाई के आंसर को जो है ना उस क्वेश्चन का भी आंसर सही से नहीं किया, उसको समझा नहीं कि मैं चीज़ क्यों कर रहा हूँ, आर यू कन्विंस्ड विथ वाई यू आर डूइंग इट, देन वॉट यू डू यू रियली फील प्राउड, यू आर सेटिस्फाइड, यू आर हैप्पी। तो अब जो है जो स्ट्रक्चर हमने पार्ट टू का रखा कि लेट अस ट्राई टू फॉलो हिज थ्योरी, ठीक है, कि भाई बिगिन विथ वाई, ठीक है, हाउ एंड वॉट, क्यों, अब जैसे मार्केट रिसर्च करना है तो क्यों करना है भाई, फिर कैसे करना और क्या करना, ठीक है, और टिपिकली व्हाट का आंसर बड़ा आसान होता है ना, कि क्या करना है आपको कहीं से मालूम पड़ जाता है, कैसे पता लगा लेते हो, क्यों का आंसर जो है ना बड़ा मुश्किल हो जाता है बोल के, ठीक है कि आप ये क्यों कर रहे हो जो है ना। तो अब अगर हमें मार्केट रिसर्च करना है कि भाई ठीक है आप में आपका आइडिया तो हो गया कि आइडिया इज़ रियली गुड, काफ़ी अच्छा, मतलब लोगों ने भी कह दिया आइडिया अच्छा है, आपने उसको स्वॉट एनालिसिस कर लिया है, ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेज में चलना है, उसको लेके आगे बढ़ना है, तो भाई मार्केट रिसर्च करना होगा, हम कह रहे हैं कि भाई उसका तो मार्केट रिसर्च करो आप, आइडिया इज़ नाउ वैलिडेटेड कि भाई यस लोगों ने कह दिया, आपका खुद का कन्विक्शन कह रहा है कि नहीं मैंने स्वॉट एनालिसिस भी कर लिया है, माय आइडिया इज़ गुड, इट विल फ्लाई, अब मुझे मार्केट रिसर्च करना है उसके आगे, क्योंकि नेक्स्ट मुझे भाई जाके इन्वेस्टमेंट रेज करना है, मुझे आगे चल के लीगली कंपनी को सेटअप करना है, लेकिन उसके पहले एक चीज और है कि मैं उसको मार्केट रिसर्च कर लूँ, ठीक है। तो मार्केट रिसर्च करते क्यों है भाई, इसलिए नहीं कि यहाँ पर बैठ के हम आपको कह रहे हैं, ठीक है, उसका एक रीज़न होता है ना, वाई यू शुड डू अ मार्केट रिसर्च, कि आपको मार्केट के बारे में एक आइडिया मिलना चाहिए, हो सकता है आइडिया बहुत अच्छा हो आपका, लेकिन अगर मार्केट में इसकी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है, कोई ख़रीदार है ही नहीं है, या आइडिया बहुत अच्छा है, ख़रीदार बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो टेक्नोलॉजी लिस्ट से नहीं है, कोई बनाने वाला नहीं है उसको। आज से 8 साल पहले जब हमने आई ट्रैकिंग का सोचा, ठीक है, तो आई रेस की जो टेक्नोलॉजी है, अब उसकी एक चिप आती है जो उसको कैप्चर करती है, उस टाइम पे वो टेक्नोलॉजी भी नहीं थी, या रही होगी मतलब, लेकिन मार्केट में नहीं थी, तो हमें RFID के बारे में पता था, लेकिन वो जो रेस कैप्चरिंग टेक्नोलॉजी है उसके बारे में पता ही नहीं था, ठीक है। तो जब असेसमेंट के बाद में जब हमने इसको ये मार्केट रिसर्च किया कि भाई ये प्रैक्टिकली फिजिबल नहीं है करना जो है ना, ठीक है, तो आपको मार्केट का सेंस मिलता है कि खरीदार है कि नहीं है, आपको कस्टमर के बारे में मालूम पड़ता है कि समटाइम्स होता है कि ठीक है यार आइडिया तो बहुत अच्छा है, बट क्या लोग पे करेंगे, क्या लोग जो है पे करेंगे। आज अगर मेरे जहन में एक आइडिया आता है कि ठीक है यार अगर मुझे यहाँ से पुणे जाना हो, ठीक है, तो द फास्टेस्ट इज़ अ फ्लाइट, ठीक है, बट देन बिकम्स स्लोएस्ट, क्योंकि मुझे भाई यहाँ से पुणे 3 घंटे का रास्ता है, राइट, जाने के लिए 3 घंटे का रास्ता है बाय कार, फ्लाइट आई थिंक 15 मिनट्स फ्लाइंग डिस्टेंस, लेकिन चेक इन वगैरह जो है वो मिला के मुझे 3 घंटा पड़ जाता है। नॉ लेट अस से आई कम अप विद द आइडिया कि मैं एक बिजनेस शुरू करते हैं चार्टर फ्लाइट का, बॉम्बे पुणे चार्टर फ्लाइट, गुड। अब अगर मान लो मैंने मार्केट रिसर्च नहीं किया, ठीक है, और इस पर भी एक स्टार्टअप जो है ना आइडियाज लेकर आए थे हमारे पास में जो है ना, ठीक है, कि भाई वी विल स्टार्ट द सी प्लेन फ्रॉम जुहू टू खड़कवासला इन पुणे, तो पुणे में खड़कवासला डैम है, ठीक है, तो उनका कहता भाई यहाँ से हम फ्लाई करेंगे, ठीक है, सो एंड टू एंड जो है विद इन 20 to 30 minutes में आदमी पहुँच जाएगा पुणे, बॉम्बे से पुणे, गुड आइडिया इज गुड बिकॉज इट सेव्स लॉट ऑफ टाइम। बॉम्बे पुणे 3 घंटा बोलते हैं, लेकिन 4 से 4 घंटे चले जाते हैं, तो फॉर द पीपल हु आर इन द बिजनेस, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आधे घंटे में हम पहुंच जाए, ठीक है। नाउ अ प्रॉब्लम ये है कि सी प्लेन का जब उन्होंने मार्केट रिसर्च किया, अब प्राइस अफोर्डेबिलिटी जाननी चाहिए, ठीक है, क्योंकि भाई सी प्लेन छोटी होती है, राइट, तो उसका अगर एक कॉस्ट निकले कि भाई मालूम पड़ा यहाँ से खड़कवासला जाने के लिए आपको 2 लाख या 5 लाख रुपये हैं, तो मार्केट इज़ नॉट रेडी फॉर दैट, दैट मीन्स आप एकदम से जो कॉर्पोरेट के CXO हैं जिनके पास में ऑलरेडी चार्टर फ्लाइट है, तो उनका आप कॉम्पिटिशन क्रिएट कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपने देखा कि यार आपका जो पोटेंशियल कस्टमर हैं
वो 5 लाख रुपए नहीं पे करेंगे जस्ट टू सेव टू आवर्स बोल के जो है ना, राइट है ना, रादर दे विल हायर द हेलीकॉप्टर, ठीक है। तो वहां पर आके उनका आइडिया जो है उनको पीछे हटना पड़ा बिकॉज आफ्टर दे डिड अ मार्केट रिसर्च। फिर अब दूसरा, द शिप लेन इंडस्ट्री इन इंडिया इटसेल्फ, उसके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ठीक है, ये भी बड़े कॉम्प्लिकेटेड है कि अभी तक पब्लिक डोमेन में, ठीक है, दैट वॉज वेन ही पिच दैट आइडिया, ये फर्स्ट टाइम हो रहा था पब्लिक शिप लेन जो है ना, कि भाई यहाँ से यहाँ फॉरेन कंट्रीज में है, यूएस में है, न्यूजीलैंड में है, ठीक है, वेयर देर इज अ सी प्लेन टू ट्रैवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, ठीक है, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट टाइम था वो। तो जो रेगुलेशंस हैं इट विल ऑल्सो टेक सम टाइम, है ना। तो जब आप मार्केट रिसर्च करते हो तो मार्केट रिसर्च में आपको ये सारी फीलिंग मिलती है एंड देन इट सेव्स यू। कल को आपने, ठीक, आपका आइडिया बहुत अच्छा था बट जब आप मार्केट रिसर्च आपने किया ही नहीं एंड यू एंटर इन टू द बिजनेस, ठीक है, आप इन्वेस्टमेंट के लिए जा रहे हो, इन्वेस्टमेंट मान लो आपने रेस भी कर लिया, ठीक है, लेकिन आपका जो कहते हैं ना फेलियर का एक रीजन ये भी होता है कि आपने सही से वो मार्केट रिसर्च नहीं किया जो है ना। तो आप समझ में आ गया ना मार्केट रिसर्च क्यों करना चाहिए। सिर्फ आइडिया ये हो गया कि आपको 10 आदमियों ने बोल दिया, जैसे आपने किसी हैकाथॉन में पार्टिसिपेट किया, योर आइडियाज एक्सेप्टेड, लेकिन अगर आपने मार्केट रिसर्च नहीं किया तो आपको चांसेस है आगे चल के आप जो है ना फेलियर का सामना करें, मतलब जो है ना, ठीक है। तो उसके लिए आपको मार्केट रिसर्च करना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। अब हमें रिसर्च किस चीज़ का करना होता है, मार्केट रिसर्च जो है, ठीक है, व्हाट टू रिसर्च, क्यों करना, आपको समझ में आ गया ना, टू गेट द फीलिंग ऑफ द मार्केट, फीलिंग ऑफ द योर कस्टमर, टू अंडरस्टैंड कि वेदर योर कॉस्ट विल फ्लाई और नॉट, वेदर देर विल बी अ एक्सपर्टीज और नॉट, राइट, टेक्नोलॉजिकली जो है, ठीक है। सी अब जाके जो है ना, अगर आप लोगों ने डेमो देखा होगा कि सोल्यूशन फॉर द ट्रैफिक, आप ट्रैफिक में आज तो बाइक वाले भी फंस जाते हैं ना, तो किसी ने ड्रोन यूज़ करके डेमो दिया है कि भाई आप ड्रोन के जो है ना विंग्स लगा लें हाथ और पैर में एंड नाउ यू कैन फ्लाई एट अ डिस्टेंस ऑफ 20 or 30 feet, राइट। सो स्टिल इट्स एट अ POC स्टेज, प्रूफ ऑफ कंसेप्ट स्टेज, बट लेकिन आज से अगर 10 साल पहले कोई सोचता, ठीक है, तो वो टेक्नोलॉजी नहीं थी ना, द ड्रोन इज वाइडली यूज, सो उस टेक्नोलॉजी को यूज करके अब आप उसको फिजिबल कर सकते हैं, है ना। 10 साल पहले सोचते अगर आप तो मार्केट रिसर्च में पीछे हट जाते, राइट, कि ठीक है यार आइडिया इज गुड कि विंग्स लगा लो हाथ में पैर में जो है ना एंड लेट अस फ्लाई जो है ना एट अ सर्टेन हाइट, लेकिन टेक्नोलॉजी नहीं है तो कैसे करोगे आप, ठीक है। तो इसलिए मार्केट रिसर्च करना आपका जरूरी है। क्या रिसर्च करना है आपको, व्हाट टू रिसर्च, ऑन योर कस्टमर्स, ठीक है, ऑन योर कॉम्पिटिटर्स, ठीक है, कि भाई कभी आपने सब कुछ बना लिया और जब आपने एसेस किया कि हाँ ठीक है मेरा प्राइस जो है ना, मैं अपने प्रोडक्ट को ये प्राइस में बेचूंगा, जैसे 100 रुपीज़, लेकिन कल को जब आप रिसर्च करने गए मार्केट में, अब मालूम पड़ा कि कोई कॉम्पिटिटर आपका है जो ऑलरेडी वो 50 रुपीज़ में बेच रहा है, देन वॉट, राइट। सो आइदर यू विल कम अप विथ मोर स्ट्रैटेजी टू पेनेट्रेट द मार्केट, और यू विल डिसाइड टू चेंज योर अदर एरियाज, और यू विल स्टॉप, है ना। तो ये जो है कॉम्पिटिटर्स के बारे में मालूम करना कि सिमिलर प्रोडक्ट हैं क्या मार्केट में। अगर मान लो आपने कोई चीज़ देखा, बहुत से लोगों क्या लोगों आइडिया आता है, ठीक है, और दे थिंक ओ इट्स यूनिक, दे डोंट डू एनफ रिसर्च, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं होता है, ठीक है, लेकिन हमें मालूम नहीं रहता है कि वो एग्जिस्ट कर रही है, भाई इंडिया में नहीं है, US में होगी वो, ठीक है, इंग्लैंड में होंगी, कहीं ना कहीं वो चीज़ें इंप्लीमेंटेड है, बट वी गेट सो एक्साइटेड विदाउट डूइंग एनफ रिसर्च, द मार्केट रिसर्च, वी स्टार्ट लाइक यू नो गोइंग फॉर द नेक्स्ट स्टेज ऑफ रेजिंग द फंड, जो है ना, मैं मेरा आइडिया है ये प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, बट भाई क्या आपने एनफ रिसर्च किया कि भाई कल को आपको ऐसा ना हो कि भाई आप स्टार्ट किए एंड यू फाइंड आउट कि यार ऑलरेडी मार्केट में तो ये है एंड दैट्स व्हाई नोबडी इज बाइंग, क्योंकि आपने रिसर्च नहीं किया था एनफ। तो अब आपको आके रियलाइज हो रहा है जब आप मार्केट में एक्चुअली गए, जब बेचने गए, मार्केटिंग किया आपने, तब देखा कोई और भी एग्जिस्ट कर रहा है विच यू नेवर न्यू। सो मार्केट रिसर्च में आपको वो चीज़ें पहले मालूम पड़ जाती हैं, ठीक है। सिमिलरली आई मेंशन अबाउट सप्लायर्स के बारे में, जिसे अगर आप टेक्नोलॉजिकल कंपनी शुरू कर रहे हैं तो क्या वो टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट कर रही है, क्या उसके प्रोवाइडर्स हैं, ठीक है। अगर आज आप जो है कोई आइडियाज़ आपको आया इन क्रिप्टो करेंसी के अंदर, तो आपको ये देखना होगा कि भाई कुछ दिन पहले नजीम साहब इसके ऊपर एक स्टार्टअप पे ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे थे जो है ना, वेदर दिस आइडिया का जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, आपका आइडिया कितना भी अच्छा हो, लेकिन जब आपके लोकल अथॉरिटी ने जब यहाँ पर उसको बैन कर दिया गया या नहीं अलाउड है, रूल्स एंड रेगुलेशंस आर नॉट अलाउइंग यू, तो आप नहीं कर सकते ना। वो कब मालूम पड़ेगा आपको, जब आप मार्केट रिसर्च करोगे तब आपको मालूम पड़ेगा, इज़न्ट इट। तो आपको मार्केट रिसर्च में क्या क्या करना है, भाई कस्टमर हुए, कॉम्पिटिटर्स हुए, बायर्स हुए, आपके वेंडर्स कौन कौन हैं कि नहीं हैं, हैं तो कितने कॉस्टली हैं, कि आप यहाँ बनाएंगे या चाइना से बनवा के लाएंगे, अगर कोई आपका हार्डवेयर है तो, ये ना, तो जो भी आपका है आपको मार्केट रिसर्च में इन चीज़ों के बारे में
معلومات حاصل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اب اس کو کرتے کیسے ہیں؟ سی اکیڈمک ورلڈ میں تو ہم کو پتا ہے کہ دیر از اے ریسرچ اسکالرس, رائٹ, دے ڈو اے لاٹ آف اکیڈمک ریسرچ, ہے نا, اینڈ دے ہیو دیئر اون میتھڈولوجیز آف ڈوئنگ اے ریسرچ, کوانٹیٹیو میتھڈ, کوانٹیٹیو میتھڈ, ہے نا, کچھ نہ کچھ میتھڈولوجی ہوتی ہے ریسرچ کرنے کی ان کی فیلڈ میں. تو اسی طریقے سے ان دا انڈسٹریل ورلڈ دیر آر سرٹن ویز آف کنڈکٹنگ دوز مارکیٹ ریسرچ. ٹھیک ہے, تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ ایک پرائمری ریسرچ میتھڈ ہوتا ہے, پرائمری مارکیٹ ریسرچ, اور ایک ہوتا ہے سیکنڈری مارکیٹ ریسرچ. جو ہے نا پرائمری میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ خود سے کرتے ہیں, مطلب جو ہے نا یو ڈو یور اون, بائی یو ٹاک ٹو پیپل, یو ڈسکس, یو برین اسٹارم, لیٹ سمبڑی کوشچن یو, جو ہے نا, لیٹ سمبڑی پش یو آن یور آئیڈیاز, جو ہے نا. ٹھیک ہے, تو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ڈسکشن, فوکس گروپ ڈسکشن. ٹھیک ہے, سروے کرتے ہیں آپ, یا جب ہم نے جو سیبل پالسی بچوں کے لیے جب ہم نے ایک مشین بنائی ان مائی ادر اسٹارٹ اپ, تو یہ تھا کہ وی ڈونٹ نو, آئیڈیا از گڈ, یس اٹ از پیٹنٹڈ, انوویٹیو, سب کچھ ہے, بٹ کیا اس کے پوٹینشیل جو بائرس ہیں وہ اس کو بائی کریں گے, اور کریں گے تو کتنے میں کریں گے؟ سی کل کو مان لو میں نے چیزیں تو بنا دی, ٹھیک ہے, مائی پوٹینشیل بائرس آر ارننگ منتھلی ریسے 1 lakh rupees. ٹھیک ہے, اینڈ دیئر بجٹ از اونلی لیسے 20,000 rupees پر منتھ دینے کی. اب میں نے کوئی مشین بنا دی بھائی 50 lakh کی, نہیں خرید پائیں گے, کیونکہ جو اس کی ویلیو میں دے رہا ہوں, ٹھیک ہے, کیا وہ جسٹیفائبل ہے؟ تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ کو ایک سروے کرنا ہوگا. تو ان فیکٹ اس کے لیے ہم نے جو سروے کیا تھا کہ وی پکٹ اپ 100 سینٹرس, ہاسپٹل پلس فیزیوتھراپی سینٹرس, اور ہم نے مینجمنٹ انٹرنس کو ہائر کیا تھا, مطلب ٹو کنڈکٹ دس سروے, جو ہے نا, ٹھیک ہے, جو ان کے پروجیکٹ کے لیے بھی ایز اے پروجیکٹ ان کو لیا گیا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ سروے کرنا, ڈسکشن کرنا, رائٹ, آپس میں جو ہے نا برین اسٹارمنگ کرنا, تاکہ آپ کو جو ہے اس کے بارے میں معلوم پڑے کہ ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے آپ کو نہیں پتا, پر لیٹس سے آئی ایم بیک فرام یو ایس, ٹھیک ہے, یو کیم اپ ود دا آئیڈیا, اب آپ کے پاس میں وہ آئیڈیا ہے, یہاں کے لیے ہو سکتا ہے وہ نیا ہو, لیکن وہی آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ وہ آلریڈی کہیں پر ایگزسٹ کر رہا ہو, اور کوئی آلریڈی کام کر رہا ہے اس کے اوپر کہ وہاں سے ٹائپ کر کے فورن سے اس کو انڈیا میں لانے کے لیے, ہے نا. تو اس طریقے سے آپ کو جو ہے نا خود سے یہ سروے کرنا ہوگا, آپ ایگزیبیشن میں جائیں, ٹھیک ہے, لوگوں سے ملیں, ٹھیک ہے, آبزرو کریں, لوگوں سے بات کر کے جو ہے نا ڈسکس کر کے کہیں پر خود جو ہے نا, سم ٹائمز واٹ یو ڈو کہ آپ جو ہے نا جو آپ بنانے والے ہو, ٹھیک ہے, آپ خود پوٹینشیل کسٹمر بن کے جا کے خریدتے ہو اس کو, اس کا آپ ایکسپیرینس دیکھتے ہو کہ یار جو میں کرنے جا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس میں جو میں ویلیو دینے جا رہا ہوں وہ اس میں ویلیو مل رہی کہ نہیں مل رہی ہے. میں اپنے پروڈکٹ کا جو کمپیٹیٹر ہے اس سے میں خریدتا ہوں چیزیں, اور میں اس کو انالائز کرتا ہوں کہ کیا کیا فیچر دے رہے ہیں اس میں, رائٹ, اور میرا کہ نہیں نہیں ہاں میرا جو پروڈکٹ ہے وہ اس سے تو ڈبل ٹرپل یا 10 گنا ویلیو دے رہا ہے, تو آپ کو وہ انویسٹمنٹ کرنا ہوتا ہے خریدنے کے لیے, دیٹ از نتھنگ بٹ مارکیٹ ریسرچ. جب خرید کے آپ کرتے ہو, ٹھیک ہے, اس کو انالائز کرتے ہو, اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہو, تو وہ بھی ایک جو ہے نا جسے جو ٹرم یوز کرتے ہیں مسٹری شاپنگ, جو ہے نا کہ آپ اپنے کمپٹیشن کے پروڈکٹ کو یا سملر پروڈکٹ کو جو ہے نا یا اس طرح سے ملتے جلتے پروڈکٹ کو آپ خود خرید کے جو ہے نا اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہو. ٹھیک ہے, تو یہ جو آپ ساری چیزیں کرتے ہو خود سے جو کرتے ہو اس کو پرائمری مارکیٹ ریسرچ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, نا سیکنڈری مارکیٹ ریسرچ کیا ہوتا ہے کہ بھائی جو ڈیٹا آلریڈی اویلیبل ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ سیکنڈری ریسرچ میں آلریڈی ڈیٹا, جیسے بھائی آپ کو آپ نے کوئی پروڈکٹ بنا رہے ہیں ڈیوائس کا, تو اور ڈیوائس کے جو لسٹنگ سائٹس ہیں اس پہ آپ جاتے ہو, جو آپ کو کچھ کمپنیاں پتہ ہیں میڈیکل ڈیوائس انڈسٹری میں ان کے ویب سائٹ پہ جاتے ہو, ٹھیک ہے, تو جو ڈیٹا آلریڈی پبلشڈ ہیں اس ڈیٹا کو لے کر آپ اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہو کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہو. اور آج کے ٹائم پہ تو ہم سرچ انجن یوز کرتے ہیں جو ہے نا ٹو فائنڈ آؤٹ کہ بھائی وہ چیزیں ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو پہلے کا ٹائم تھا جب سرچ انجن وغیرہ نہیں ہوا کرتا تھا بیک ان 90s میں, تو آپ میگزینس, بکس, نیوز پیپرس, یہ ساری چیزوں کو آپ دیکھا کرتے تھے, ہے کہ نہیں. نا اب اس کے اندر جو ہے نا ہم نے مطلب ایز اے ایگزامپل جو ہے, ٹھیک ہے, جو ان کا لیٹسٹ ناظم کا اسٹارٹ اپ ہے ریبس, جو ہے نا, تو اس کو جو ہے وہ ایک ایگزامپل لے کے انہوں نے اس جرنی سے گئے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے مارکیٹ ریسرچ کیا اس بزنس کے بارے میں, کافی وقت ڈالا, اور ایز اے پارٹ آف دی گروپ ڈسکشن برین اسٹارمنگ, ٹھیک ہے, میں بھی ان کے ساتھ میں کچھ وقت اسپینڈ کیا تھا. ٹھیک ہے, تو ہم لوگ یہاں پر جو ہے نا ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ ریبس کو لیتے ہیں. جو ہے نا آئل ایکسپلین ریبس کا کیسا ہوتا, میں اس میں تین چیزیں کلب کروں گا, ون از انوویشن, ادر ون از ریسرچ, اینڈ تھرڈ از کولیبوریشن. یہ تین چیزوں کے بیس میں یہ کیس اسٹڈی آپ کو پرزینٹ کرتا ہوں. سو دس ریبس از انٹو ریئل اسٹیٹ. The name Rebiz is real estate business. That's how the name was formed.
रियल एस्टेट के अंदर था, और रियल एस्टेट सबको पता है कि कैसी फील्ड है, ठीक है, इट्स नॉट अ गुड फील्ड टू एंटर इनटू, और अगर कर भी जाते हो एंटर तो देर आर मेनी इफ्स एंड बट्स टू गेट टू ओवरकम दो स्टफ. तो पहले इट वॉज जस्ट अ नॉर्मल रियल एस्टेट फ्रॉम लाइक एनी अदर कंसल्टेंसी जो रियल एस्टेट में होता है. वो इनोवेशन क्या हुआ, जो जैसे कि हमने नीड की बात किया था या प्रॉब्लम की बात किया था कि प्रॉब्लम को पहले आपको आइडेंटिफाई करना है. व्हाट प्रॉब्लम आई आइडेंटिफाइड इज, आज के में आप देखोगे तो रियल एस्टेट बहुत ज्यादा बिल्डिंग्स देखो, कमर्शियल रेसिडेंशियल वॉट एवर इट इज, बहुत ज्यादा अवेलेबल है, राइट. एंड अ नॉर्मल पर्सन के नॉट इन्वेस्ट इन इट. इन्वेस्ट कौन करता है, दी HNIs, NRIs, वो लोग जाके इन्वेस्ट करते बाय अ प्रॉपर्टी, उनको रिटर्न अच्छे मिलते हैं एंड ऑल दो स्टफ. रियल एस्टेट ऑब्वियसली गिव्स अ गुड रिटर्न अगर आप उसको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देखो तो. विद रीबिज द इनोवेशन व्हाट वी डिड इज, हमने एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया, मे बी इन द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज इट वुड बी लाइव ऑल्सो. तो अ नॉर्मल मिडिल क्लास पर्सन कैन ऑल्सो इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट. तो अगर समझो आप रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट की बात करो तो आपके दिमाग में आएगा, अरे मेरे को 20 लाख रुपया चाहिए, 30 लाख रुपया चाहिए, 50 लाख रुपया चाहिए, अच्छी प्रॉपर्टी तो 1 करोड़ रुपया भी चाहिए, ओनली देन आई कैन इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट. दैट्स द प्रॉब्लम, मेरे पास इतना पैसा नहीं है रियल एस्टेट डालने के लिए, वॉट कैन आई डू. विद दिस कॉन्सेप्ट वी केम अप नोन एज फ्रैक्शनल ओनरशिप, विच इज प्योरली इन टू इन्वेस्टमेंट. तो अगर मेरे पास 1 लाख रुपया भी है, आई कैन इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट विद दिस प्लेटफॉर्म. सो हाउ, आई टेल यू. तो मैंने इसका रिसर्च किया था, तो आई गॉट अ वेरी गुड रिस्पॉन्स फ्रॉम पीपल कि हाँ ठीक है, मेरे पास 1 लाख रुपया है, मेरे को देर आर अदर वेज ऑल्सो, म्यूचुअल फंड्स है, स्टॉक्स है, बहुत सारे अदर वेज है, लेकिन मैं रियल एस्टेट में इन्वेस्ट नहीं कर सकता हूँ. तो मैं बोलूँगा ठीक है, मेरे पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे तू 1 लाख रुपये में भी यू कैन इन्वेस्ट. सो हाउ द प्रोसेस, वो मैं आपको बता दूंगा कैसे वो पूरा होता है. सो दैट वो मैंने एक रिसर्च किया कि ठीक है, मेरे पास कस्टमर्स तो है जो 1 लाख में, 2 लाख में, 5 लाख में उनको रियल एस्टेट में दे कैन इन्वेस्ट. टर्म आप याद रखो फ्रैक्शनल ओनरशिप, वो बाद में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कैसे उसको हुआ था. देन सेकंड जो मेरे को प्रॉब्लम आई थी कि यार ठीक है चलो, आपने 1 लाख में, 2 लाख में, व्हाट सो एवर अमाउंट में आपने वो इन्वेस्टमेंट करा तो दिया, लीगली आप कैसे इसको जस्टिफाई करोगे. बिकॉज आप देखो कि बहुत सारा प्रॉब्लम होता है कि यार मैंने अगर किसी डेवलपर से प्रॉपर्टी बाई किया, वो जाके कल को किसी और को भी सेल कर देता है, तो आप लीगली इसको कैसे बाउंड करोगे. या अगर आप फ्रैक्शनल ओनरशिप भी बोल रहे हो, तो अगर मैं 5 लाख रुपया आपको दिया एंड लेट्स से आई एम ओनिंग 5% इन दैट प्रॉपर्टी, तो वो मुझे उसका रिटर्न आएगा, ये आप कैसे बाउंड करोगे. सो रिसर्च आई डिड विद द CAs, लीगल फॉर्म की अपन उसको कैसे बाउंड कर सकते हैं, व्हाट टू डू. देन वी केम अप कि आपको एक स्पेशल पर्पस व्हीकल फॉर्म करना, जो आगे जो कंपनी फॉर्मेशन का जो प्रेजेंटेशन है उसमें आपको मालूम पड़ेगा. सो वी कैन देन स्टार्ट एन SPV विच इज अ स्पेशल पर्पस व्हीकल एक चीज के लिए, उसके अंदर थ्रू दैट द प्रॉपर्टी कैन बी परचेज, फ्रैक्शनल ओनरशिप जो जो उसके अंदर इन्वेस्टर्स है उनको मिल जाता है, और जो रिटर्न आएगा बेस्ड ऑन देयर इन्वेस्टमेंट एपेटाइट उनको वापस से रिटर्न मिल जाता है. दैट्स द अदर रिसर्च दैट आई हैव मेड इनटू रीबिज, एंड दैट्स हाउ द वो पूरा प्लेटफॉर्म हमने बना दिया. दैट्स इनोवेशन. सेकेंड मैंने आपको क्या कहा था, रिसर्च मैंने आपको बता दिया अभी. थर्ड इज कोलैबोरेशन. तो जब आप देखोगे अभी रिसेंटली बहुत ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसीज बहुत बूम हो रहा था, राइट, सब जगह पे चल रहा था, बट देन जब RBI का जब एक ये आ गया तो सब ठंडे पड़ गए. तो तब उस टाइम पे बिकॉज आई एम वेरी क्यूरियस अबाउट न्यू आइडियाज, तो उस टाइम पे मेरे को बहुत ज्यादा कहता है ब्लॉकचेन में कुछ करते हैं, क्रिप्टो करेंसी में कुछ करते हैं, हाउ कैन आई डेवलप समथिंग इनटू दिस रीबिज. बिकॉज इसके रियल एस्टेट के अंदर ब्लॉकचेन इज नीडेड, ताकि आप कोई उसमें फ्रॉड ना कर सको. आई डिस्कस विद हिम एंड देन आई सो सी देर आर 3 पीपल इन माई लाइफ हुम आई एडमायर अ लॉट. वन इज मिस्टर असलम का, इनसे मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिलता है. ही देन सेड कि आप पहले देखो कि उस चीज को आपको अप्लाई करने की जरूरत है क्या, बिकॉज ब्लॉकचेन को डेवलप करने के लिए बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग फैक्टर था, तो उतना टाइम आप डेवोट कर सकते हो क्या उस चीज को डेवलप करने के लिए. सेकेंड, उसकी जरूरत है क्या, अगर ये बिना ब्लॉकचेन के भी हो सकता है तो देन वाई टू डेवलप अ ब्लॉकचेन, वाई टू ग्रेट क्रिप्टो करेंसीज के यहाँ पे जब लीगल ही नहीं है वो. तो देन उनकी वो बात मैं बहुत सोचा उस रात में, हम बोला कि हाँ ठीक है, जरूरत ही नहीं है इतना टाइम वेस्ट करने के लिए, पूरा डेवलप करने के लिए. देन कम्स माई थर्ड पॉइंट, दैट इज कोलैबोरेशन. व्हाट आई डिड इज, देखो कीड़ा तो अंदर है, वो ब्लॉकचेन तो करना है कुछ ना कुछ, या क्रिप्टो करेंसी करना ही है कुछ ना कुछ. व्हाट आई डिड इज आई आइडेंटिफाइड अ ओवरसीज कंपनी जो ऑलरेडी रियल एस्टेट के अंदर है, जिनके पास ब्लॉकचेन बना हुआ है, जिनका खुद का क्रिप्टो भी है विच इज नाउ सोल्ड आउट, बट ठीक है आई नीड ब्लॉकचेन. व्हाट आई डिड इज आई गेट इन, मैंने उनको कॉन्टैक्ट किया और मैंने बोला कि लेट वी विल बी द एक्सक्लूसिव पार्टनर हियर इन इंडिया, मैं क्यों इतना डेवलप करूँ ब्लॉकचेन पूरा, आप हमको रीबिज को एज एन ऑफिशियल इंडिया पार्टनर आप अनाउंस कर दो और हम वो टेक्नोलॉजी आपकी यहाँ पे इंटीग्रेट कर देंगे. ऑब्वियसली हमारे गवर्नमेंट जल्दी उस चीज को अडॉप्ट नहीं कर सकती है ब्लॉकचेन, बट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम टू गेट दैट, बट स्टिल आई हैव कोलैबोरेटेड. कल को जब रेडी हो जाएगा आई हैव द बैकएंड रेडी. मैंने आगे का सोच कर रखा, चलो ठीक है अब नहीं, 1 साल बाद 2 साल बाद जब भी क्रिप्टो लीगल हो जाए या ब्लॉकचेन जब फटाक से अडेप्टेबिलिटी आ जाए उसकी, आई हैव द बैकएंड रेडी, आई हैव डन माई रिसर्च,
तो जो कॉपी का भी जो इसमें फंडा आता है कि चलो ठीक है कोई कॉपी भी कर लेगा, आई हैव माय स्टफ रेडी विद मी, मैं रिसर्च करके रहा, जब हो जाएगा तो आई कैन क्विकली इम्प्लीमेंट इट. सो कोलैबोरेशन इज मोर इम्पोर्टेंट इन एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी. तो ये तीन चीजें मैं आपको बेसिक बताऊँ, एंड दैट्स हाउ द रिसर्च वॉज डन, एंड इन द नेक्स्ट फ्यू डेज इट वुड बी लाइव एंड वी वुड बी हैविंग few people using this product as well. So that's the research. Fantastic. Very good. So abhi hum kya karte hain ki and case there is a logical break for the session, okay? So the next session hoga, theek hai, wo on the investment ke upar ki bhai aapne pehle ideas ke bare mein jaan liya ki bhai let's generate the idea, fir usko research karte hain, market research karte hain. अब मार्केट रिसर्च हो गया तो आप जो है जैसे ये भी उसके बाद में जो है अपना इन्वेस्टमेंट पिच बना के जो है ना कि भाई लेट अस फाइंड आउट सम इन्वेस्टर कि आई एम नाउ रेडी, द आइडिया इज वेटेड, ठीक है, आई हैव डन इनफ मार्केट रिसर्च, कि भाई मार्केट रिसर्च भी अच्छा हो गया कि नाउ इट्स गुड, अब हम मार्केट में चलते हैं, इन्वेस्टमेंट रेस करते हैं, बिकॉज आपको एक कंपनी क्रिएट करना है, लीगली क्रिएट करना है, टीम को हायर करना है ना, तो उसके लिए ये कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट मिलता है तो इट्स ऑलवेज हेल्पफुल जो है ना. तो जैसे जो अभी एक प्रीवियस सेशन में क्वेश्चन आया था कि भाई जॉब करते हैं क्योंकि दैट गारंटीज द योर एक्सपेंसेस जो है ना, तो यहाँ पर भी क्या होता है ना, अब आपने इतना वक्त डाला, आपका कुछ आइडिया अच्छा आपके पास में आ गया, आपने उसको मार्केट रिसर्च कर लिया, तब ये नहीं है कि अब आपको जब आप मार्केट में जाते हैं ना तो आप इन्वेस्टमेंट रेस करते हैं तो दैट पेज योर सैलरी ऑल्सो, ठीक है, जो इन्वेस्टमेंट आपका जो डेक होता है ना उसमें आप डालते हैं कि भाई ये एज अ फाउंडर मेरी सैलरी ये होगी, ठीक है. तो हम अगले सेशन में वो इन्वेस्टमेंट जो थर्ड स्टेज होता है कि इन्वेस्टमेंट रेस करते हैं आप, तो हम उस बारे में बात करेंगे, ठीक है. तो उसके पहले जो है ना, मैं एक जो इन्वेस्टमेंट पिच बताएंगे जो कंपनी के बारे में, उस कंपनी के बारे में मैं अभी बता देता हूँ ताकि हम लोग उसके बाद में जब हम इन्वेस्टमेंट डेक देखेंगे ना तो ये है द कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, कि ये कौन सी कंपनी है, और फिर इसके बाद में जो है ना विल टेक अ क्वेश्चन आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर सेशन, ठीक है. तो जो कंपनी का जो मैं बता रहा था ना कि इस कंपनी ट्रांसपैक्ट, ठीक है, जो मेडिकल डिवाइस कंपनी अगेन establish by myself, ठीक है. तो उसका जो है let's start with the pain area, the idea, ठीक है, कि उस company के establishment का idea कैसे आया जो है ना, ठीक है. तो 2010 के time frame में मैंने एक NGO बनाया बॉम्बे में, ठीक है, to serve the society and focusing on the healthcare and education, ये दो चीज़ें मतलब जो है ना हमने ये किया था. तो उसी वक्त जो है ना हमने एक जब मैंने हॉस्पिटल बनाया था ना 2008 में, तो हम ये देख रहे थे ना मतलब कि कुछ बच्चे ऐसे आ रहे हैं, ठीक है, हु आर नॉट नॉर्मल इन द टर्म्स ऑफ माय परसेप्शन. जब हम देख रहे थे ना कि एवरीबॉडी इज़ नॉर्मल, हर एक आदमी नॉर्मल है, ठीक है, हो सकता है उनकी क्वालिटी कुछ और है, इवन जो चल नहीं सकता वो भी नॉर्मल है, सिर्फ वो चल नहीं सकता है जो है ना, ठीक है, उसकी जो क्वालिटी है कि वो चल नहीं पा रहा है, ठीक है, तो हमें वो नॉर्मल नहीं दिखे इसलिए. और दूसरा ये कि भाई जब वो बच्चे जो है ना कभी आ रहे हैं, एक दिन आ रहे हैं तो दो दिन नहीं आ रहे हैं, क्योंकि अगर आप लोगों को पता होगा कि एक डिजीज़ है, एक डिसऑर्डर है जिसको बोला जाता है सेरेब्रल पाल्सी और ऑटिज़म, ये जो डिसऑर्डर होते हैं ना, ठीक है, ये न्यूरो में कुछ प्रॉब्लम होता है, ठीक है, तो उसकी वजह से जो है ना आइदर स्पैस्टिक के आपके जो बॉडी है ना, ठीक है, आप बैलेंस नहीं कर पाते हो, आप चल नहीं पाते हो, आपके जो हाथ और पैर है ना मतलब काफ़ी ये हो जाते हैं, ठीक है. और तो पता नहीं अगर आप लोग ऑब्जर्वेशन होगा ऐसे बच्चों का, क्योंकि हमारे बॉम्बे में ही जो है ना, बॉम्बे और सराउंडिंग में लगभग 100,000 बच्चे हैं बॉम्बे के अंदर, पूरे इंडिया में जो है 60 मिलियन ऐसे बच्चे हैं, 60 मिलियन अराउंड द वर्ल्ड 170 मिलियन बच्चे. और ये ऐसा ही नहीं कि एक बार हर जो बच्चा पैदा हो रहा है ना, 1000 बच्चों में से 4 से 5 बच्चे जो है ना इस डिजीज से सफ़र होते हैं, ठीक है. तो ऐसे बच्चे कुछ हॉस्पिटल में आ रहे थे लेकिन वो ट्रीटमेंट नहीं ले पा रहे थे, क्योंकि जितने बच्चे आ रहे थे ना वो बच्चे दे बिलोंग टू अ अंडर प्रिविलेज फैमिली, थोड़े से पुअर क्लास फैमिली थे. तो भाई 200-300 रुपीस पर हाफ एन आवर सेशन एक्सपेंसिव होता है उनके लिए जो है ना, ठीक है. तो जब ये ऑब्जर्व किया हमने, तो हमारे जो फ्रेंड सर्कल था, हमने डिसाइड किया कि एक काम करते हैं, इनके लिए हम एक एनजीओ शुरू करते हैं. और उस एनजीओ में हमने एक स्कूल शुरू किया विच इज़ नोन एज सारथी स्कूल फॉर स्पेशल चिल्ड्रन. सो द स्कूल ओनली फॉर दी चिल्ड्रन, ठीक है. और उसमें क्या होता है कि उन बच्चों को जो है ना, जब आप स्कूल कहते हैं ना तो इस
मोर देन स्कूल, इट इज़ अ रिहैब सेंटर जो है ना, जहाँ पर आप सिर्फ उनको एजुकेशन नहीं देते हो, ट्रेनिंग नहीं देते हो, आप उनको जो है ना थेरेपी भी देते हो, क्योंकि आपका गोल ये होता है कि भाई जो बच्चे हैं वो कुछ उसका इम्पैक्ट जो है ना वो स्पीच पे भी होता है, बोल नहीं पाते हैं तो बोल पाएँ, अपने से पानी पी सकें, टॉयलेट जा सकें, जो है ना चल सकें, तो उनके हाथ और पैर में जो स्टिफनेस आ जाती है ना उसको रिलैक्स करने का आपका, तो थेरेपी के ज़रिए करते हैं, फिजियोथेरेपी के ज़रिए, ऑक्यूपेशन थेरेपी के ज़रिए उसको ये करते हैं। तो उसके लिए हमने एक अलग से सेंटर शुरू किया, और ऐसे सेंटर ना बहुत हैं बॉम्बे में, तो मेरे ख्याल से 25-30 हम विजिट करके आए जो है ना, ठीक है, और उसके पे शुरू किया। जब वहाँ शुरू किया, आना जाना शुरू हुआ ना, तो जो प्रॉब्लम देखने में आया है वो कि ये जो बच्चे को हैं जिन पे थेरेपी हो रही है, ये आप जो है ना इन्फेंसी की एज से लेकर 8 या 9 साल की उम्र तक आप ये थेरेपी कर सकते हो। उसके बाद में जो है ना वो बच्चों के जो आपके मसल्स होते हैं, जो बोन्स होते हैं, वो आस्ते आस्ते डेवलप होना शुरू हो जाते हैं ना, तो वो थेरेपी भी काम नहीं करती उसके बाद में, उस एज के बाद में थेरेपी भी काम नहीं करती है। अच्छा, जो थेरेपी हो रही है आज की तारीख में वो एकदम मैनुअल होती है। मतलब कैसे है कि भाई एक बॉल होता है इतना बड़ा, ठीक है, अगर आपने नहीं देखा होगा तो जस्ट ट्राई टू विजुअलाइज जो है ना, ठीक है, इमेजिन कीजिए कि इतना बड़ा बॉल है, बच्चे को उसके पलटा दिया जाता है, और जो थेरेपिस्ट जो है ना उस बच्चे को यहाँ से वहाँ उसको स्टिमुलेट करता है, ठीक है। इसी तरीके से एक टिल्ट बोर्ड होता है, बच्चे को उस पर खड़ा कर दिया जाता है, और वो जो हम झूला झूलते हैं ना इस तरह से, मतलब जो है ना उसको, तो अल्टीमेटली क्या होता है कि उनको जो है ना, जो उनका ये जो सेरेब्रल पाल्सी या ऑटिज्म की जो बीमारी होती है, उसमें 50% ऑफ द टाइम जो है ना, जो हमारा दिमाग है ना उसके नीचे एक ऑर्गन है जिसको बोलते हैं वेस्टिबुलर, ठीक है। वेस्टिबुलर जो है ये वर्क करता है GPS सिस्टम की तरह। GPS पता है ना कैसे वर्क करता है, कि वो इनपुट लेता है और फिर आउटपुट देता है ना, हम कार में देखते हैं ना, इनपुट ले रहा है कि आप कहाँ पर हो, आपका लोकेशन देख रहा है वो, और फिर वो गाइड कर रहा है टर्न लेफ्ट टर्न राइट। तो सेम हमारी बॉडी को जो मूवमेंट मिलती है ना, कि अगर मान लो स्लोप है तो मुझे बॉडी को टिल्ट करना है आगे की तरफ, तो हाउ डज इट वर्क, कि पहले जो है वो इनपुट आता है मेरे पास में जो है ना आँख के जरिए, मैं देखता हूँ स्लोप है, वो ब्रेन उसको प्रोसेस करता है, अपना GPS क्या है वेस्टिबुलर है, फिर वो सिग्नल को सेंस करके इनपुट को वो आउटपुट देता है कि भाई अपना जो है ना बॉडी बेंड करो बोल के, ठीक है। इन बच्चों में आइदर वो वेस्टिबुलर जो है ना या तो डैमेज हो जाता है या डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है। मैं अभी आपको प्रॉब्लम समझा रहा हूँ, ठीक है, ताकि प्रॉब्लम समझने के बाद में देन यू नो कि भाई किस तरह से हमको आइडिया जनरेट हुआ हमारा जो है ना। तो जो फर्स्ट सेशन का जो आइडिया जनरेशन का पार्ट है, तो इस केस स्टडी के जरिए हम जो है ना आगे चलेंगे, ठीक है। तो अब ये देखने में आया कि ये 8-8, 9-9 साल की थेरेपी चल रही है, बच्चों में कोई इतना इंप्रूवमेंट नहीं आ रहा है, ये सब के सब कुछ बॉल है कुछ ये है, तो उस पर फर्दर और नॉलेज लेने की कोशिश की गई कि ये कर क्या रहे हैं, ठीक है। तो मालूम ये पड़ा कि जो थेरेपिस्ट जो करते हैं ना इनको, एक तो फिजियो है जो मसल है मसाज के जरिए जो कर रहे हैं रिलैक्स कर रहे हैं, और जो वेस्टिबुलर का जो थेरेपी हो रही है ना, वो देर आर 6 पोजिशंस, बच्चों को 6 पोजिशन में बिठाया जाता है, जैसे मैंने बॉल कहा ना, तो बॉल के ऊपर उनको लिटाया जाता है, ठीक है, टिल्ट बोर्ड के ऊपर उनको खड़ा किया जाता है, तो स्टैंडिंग एक पोजीशन हो गई, स्लीपिंग एक पोजीशन हो गई, बैठना एक पोजीशन हो गया, ठीक है, नील करना एक पोजीशन हो गया। तो ये इनका ट्रीटमेंट है कि बच्चों को इस पोजीशन पे लाकर फिर उनको 6 डिफरेंट मूवमेंट दी जाती है, 6 डिफरेंट मूवमेंट दी जाती है कि भाई एक बार उनको जब बॉल है ना, तो बॉल में उनको सर्कुलर मूवमेंट दिया जा रहा है, ठीक है, उनको सर्कुलर मूवमेंट मिल रहा है। जो टिल्ट बोर्ड है ना वो इस तरह से हो रहा है ना, तो ये मूवमेंट दिया जा रहा है, कहीं पर उनको ना ऐसा जंप कराया जा रहा है झूले की उस पर जो है ना स्विंग के ऊपर, तो ये मल्टीपल मूवमेंट होती है, 6 मूवमेंट है और 6 पोजीशन है, मतलब टोटल कितना हो गया 36, ठीक है। तो अब आज की थेरेपी में जो हमने देखा, तो अब यहाँ पर ये हो रहा है कि यार ये एक ही पोजीशन पर आधा घंटा कर रहे हैं, तो एक दिन में 1 घंटे की थेरेपी में या मैक्सिमम 2 घंटे, भाई एक सेशन का 200-250 रुपये चार्ज होता है, तो आधे पौने घंटे में आपका एक सेशन खत्म हो जाता है, तो 36 जो कॉम्बिनेशन है उसमें से मुश्किल से 1, 2, 3 मैक्स 4 हो गया तो भी 2-3 घंटे लग गया, ठीक है। तो इनका सोल्यूशन क्या है, ये कब तक कर पाएंगे, हमें पता है कि 8-9 साल के बाद में तो कुछ होने वाला नहीं है इनका, राइट। अब उस पर आप ये इमेजिन करो, ठीक है, कि अगर मान लो हमारा बच्चा ऐसा हो जाए, ठीक है, तो हम क्या सोचेंगे कि यार ये ऐसा, मैं दिन भर ही थेरेपी कराते रहूँ बैठ के, राइट, ताकि सारी 6 पोजिशन और 6 मूवमेंट जो है ना एक दिन में कवर हो जाए, डेली बेसिस पे हुआ करे, 8-9 घंटा हम करते रहे बैठ के, रहे, ठीक है, उसी चाहत होगी ना, प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है ना, जॉब छोड़ के आप ये करते बैठेंगे, और डॉक्टर्स को आप भाई उसके पास ही बहुत सारे पेशेंट्स हैं,
है ना। तो जो पेन एरिया जो प्रॉब्लम दिखा कि यार ये जो मैनुअल चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, इसको हम ऑटोमेट कैसे करें। अब जैसे बैकग्राउंड तो मेरा आईटी का था ना, तो आईटी तो हमेशा ऑटोमेशन के बारे में सोचते हैं ना, ठीक है, कि इसको ऑटोमेट कैसे करें, कि ऐसा कुछ हम कर सकते हैं या कि मतलब वो सारी जो थेरेपी चल रही है, ठीक है, वो जो 36 कॉम्बिनेशन है 6x6 का, ठीक है, वो आधे घंटे में हो सकता है या एक घंटे में हो सकता है या, इंस्टेड ऑफ टेकिंग 36 आवर्स जो है ना, ताकि फिर जो 8 साल की चीज़ें वो 1 साल में हो जाए, प्रोडक्टिविटी मल्टीप्लाई हो जाए। तो ये चीज़ जो है ना, जो प्रॉब्लम दिखा तो इसको सोल्यूशन ढूंढने निकले जो है ना, तो जो आइडिया आया कि नहीं इसको ऑटोमेट करना है, जो आइडिया आया बस ये हाई लेवल का आइडिया था, ऑटोमेट करना है, ठीक है। अब ऑटोमेट करना है, ठीक है, अब उसका एक अलग ये है कि अब जो हमको जो आइडिया आया कि भाई वी विल ऑटोमेट दिस थिंग, ठीक है, इन टू अ सिंगल डिवाइस, दैट वाज़ द सोल्यूशन, ठीक है। क्या करना हमको कि सारी चीज़ों को हमको ऑटोमेट करना है एक सिंगल डिवाइस में। अब वो कैसे करना, क्यों करना, समझ में आ गया ना, कि जो हमने पूरा डिस्क्राइब किया मैंने, क्यों करना भाई 36, अगर वो मैनुअल करने बैठेंगे 36 घंटे का काम है वो, और भी लग सकता है ना, आदमी एक साथ में नहीं कर सकता इतना, ठीक है। कैसे करना इज अ डिफरेंट, उसमें सिर्फ इतना है कि भाई इसको हमने आईआईटी बॉम्बे के साथ में, उनका रिसर्च सेंटर है बॉम्बे में, उनके साथ में रिसर्च करके जो है ना इसको कराया गया, ठीक है। अब आइडिया तो आ गया कि इसका सोल्यूशन निकालना है, कैसे निकालना है, लेट अस टाई अप विद आईआईटी बॉम्बे, ठीक है, और उनके साथ में हम रिसर्च करें। अब इसका हमने मार्केट रिसर्च किया कि कल को जब ये डिवाइस हम बना लेंगे, ठीक है, कि भाई वेस्टिबुलर सिस्टम जो है उसको स्टिमुलेट करने के लिए एक डिवाइस, और उसका हमने नाम रखा टू डिस्कस विद पीपल जो है ना, वेस्टिबुलर स्टिमुलेटर, कंबाइन करके वेस्टिबुलेटर, ठीक है, वेस्टिबुलर और स्टिमुलेटर का लास्ट पार्ट मिला के वेस्टिबुलेटर, अ डिवाइस विच प्रोवाइड द स्टिमुलेशन टू द वेस्टिबुलर ऑर्गन। अब इसको अभी कल को हो सकता है किसी और ने भी बनाया हो, तो पहला काम तो ये किया कि एज अ पार्ट ऑफ द मार्केट रिसर्च, ठीक है, हमने नेट पे किया पहले, ठीक है, सारे सर्च इंजन के जरिए पहले देखा, फिर मल्टीपल जो डॉक्टर्स हैं जिसमें 30-35 सालों से काम कर रहे हैं, जिन्होंने काफ़ी एग्जीबिशन अटेंड किया है, जैसे देर इज़ अ इंटरनेशनल सोसाइटी फॉर सेरेब्रल पाल्सी, इसके जो बोर्ड पे प्रेसिडेंट हैं, उनसे मुलाकात हुई कि भाई वो तो ऐसे लास्ट 40 सालों में काफ़ी लोगों को देखे हैं ना, तो उनसे मालूम हासिल की जाए कि हो सकता है इनको पता हो हमें ना पता हो, हम तो खाली एक इमोशनल होकर जो है ना आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, उनसे बातें की गई कि सर ये डिवाइस हमारे माइंड में है, ठीक है, इसको हम मार्केट में लाना चाह रहे हैं, ठीक है, ये हमारा आइडिया है, ठीक है, प्रोड्यूस है, क्या कहते हैं आप। तो ये जो हम बात करते हैं लोगों से डिस्कस करना, लोगों से बातें करना, ठीक है, तब यहाँ पर ये हुआ कि जितने लोगों से मुलाकातें हुई, ठीक है, काफ़ी लोगों ने इसको अप्रिशिएट किया कि नहीं दिस इज समथिंग यूनिक इनोवेटिव और ये इट विल फ्लाई इन द मार्केट। फिर मार्केट रिसर्च का अलग तरीका, जैसे मैंने भी बताया कि इंटर्न्स मैनेजमेंट ट्रेनिंग को लिया गया, और मल्टीपल जो हॉस्पिटल्स हैं यहाँ पर स्पेशलाइजिंग इन दैट पर्टिकुलर एरिया ऑफ ऑटिज्म एंड सेरेब्रल पाल्सी जो है ना, उनको हमने मतलब जो है ना भेजा कि उनके सेंटर में जाकर आप जो है ना क्वेश्चन हमने ड्राफ्ट किया कि भाई अफोर्डेबिलिटी पर्सपेक्टिव, पहले तो एग्जिस्टेंस है क्या इसका, ठीक है, और ये जो हम ऑफर करने जा रहे हैं वेदर दे विल फाइंड इट ईजी और नॉट जो है ना, ऑपरेट कर पाएंगे नहीं, सारे क्वेश्चन ड्राफ्ट करते हैं, उसका जो प्रोसेस होता है सर्वे का ना वो करके वो फ्लाई किया, तो वहाँ के भी रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छे आए। तो मार्केट रिसर्च ने ये कहा कि नहीं दिस इज़ गुड आइडिया, वी शुड प्रोसीड, ठीक है। तब उस पर जो है हमने पूरा जो है ना आफ्टर मार्केट रिसर्च, ठीक है, अब उसके ऊपर हमने एक इन्वेस्टमेंट डेक बनाई जो है ना कि भाई अभी तो अच्छा खासा डिवाइस है, इट विल टेक, उसमें रिसर्च कॉस्ट है, फाउंडर्स कॉस्ट हैं, ठीक है, काफ़ी एक्सपेंसेस आएंगे क्योंकि ये एक डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग मशीन है, ठीक है, तो पैसे चाहिए होंगे। अब उस पैसे के लिए जो है ना इन्वेस्टमेंट रेस करना होगा, तो उस इन्वेस्टमेंट रेस करने के लिए हमने इन्वेस्टमेंट पिच डेक उसको बनाया, जो हमारे नेक्स्ट सेशन में वी विल टॉक अबाउट इन्वेस्टमेंट पिचिंग के बारे में, ठीक है, कैसे उसको बनाया जाता है, क्या क्या उसके एलिमेंट होते हैं, ठीक है। तो ये मैं इसको कॉन्टेक्स्ट दे रहा था कि आइडिया और मार्केट रिसर्च का हमारा रिविजन भी हो जाए, ठीक है, और फिर नेक्स्ट सेशन में हम उसके बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पर हम रुक के जो है ना मार्केट रिसर्च के बारे में या और भी कोई टॉपिक के बारे में जो उसके पहले का गुजर चुका है, कोई क्वेश्चन हो तो हम लोग क्वेश्चन लेते हैं। सो सर, फर्स्ट ऑफ ऑल, एज यू डिफाइंड एंटरप्रेन्योरशिप, इट वाज लाइक यू हैव टू थिंक अबाउट सम एक्स्ट्रा मोर अबाउट द नेशन और द वे यू आर लिविंग, फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड एट वन पॉइंट यू आर सेइंग दैट रेबिस एज अ कंपनी इज इंट्रोड्यूसिंग अ ब्लॉकचेन। So first of all, when you are introducing a blockchain into your working condition and it is banned or something which is not applicable in Indian economy, so what is the mindset of introducing such kind of technology which is not applicable in
the current society. So see, blockchain is not banned. No. Cryptocurrency is banned. So I'm not interested in cryptocurrency. Okay. See, blockchain ke andar there is, so why I'm integrating blockchain first, I'll tell you. Jo ye fraud hota hai, developer ne samjha, aapko bhi property becha, unko bhi becha, jo 10 logo ko bechta hai. There is only one office, registered office, jahan pe aap jate ho, check karte ke yaar, local jo office hai, wahan pe jaake check karte ke yaar, ye registered hua hai, nahi hua, that's the only way. And usko bhi aap thode paise de doge, to wo to muh band bhi kar sakta hai. Theek hai? With blockchain, there is a smart contract. Smart contract ke through kya hoga? Let's say, developer ek usme ek block ban jata. What is a blockchain? Ek block ban gaya developer ka. Theek hai? I as a customer will sign up, mera ek block ban jata hai. If I purchase that property, hum dono ka ek chain ban gaya, that is known as blockchain. हम दोनों लिंक्ड हो गए. अभी लेट्स से इफ ही इज कमिंग एंड ट्राइंग टू डू सम इंटरप्रिटेशंस इन दैट कि चलो ठीक है मैंने नहीं लिया, इफ ही आल्सो वांट्स टू द सेम प्रॉपर्टी ही नीड्स अप्रूवल फ्रॉम वन ऑफ अस. हम दोनों को पता चलेगा कि भाई ये प्रॉपर्टी ली गई है कि नहीं ली गई, ओनली देन ही कैन एंटर. हम दोनों ने अप्रूवल किए, देन अनदर ब्लॉक इज फॉर्म. तो इस तरीके से वो ब्लॉक है. सो आई एम ट्राइंग टू इंटीग्रेट ब्लॉकचेन एंड नॉट क्रिप्टोकरेंसी. थैंक यू. तो इसी को मैं एलाबोरेट करता हूँ ना, जब इन्होंने मुझसे अप्रोच किया ना, ठीक है, अबाउट हिज कंसेप्ट जो है ना, और ब्लॉकचेन पे जो है ना, बीइंग अ टेक्नोलॉजिस्ट, मैं खुद जो है, हमारी कंपनी जो ऑक्टावेयर है ना, वी वर्क ऑन IoT ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे जो है, तो मैं एक स्पीच दे रहा था जो है ना ऑन ब्लॉकचेन. सो आई टॉक ऑन द ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, हाँ, नॉट द यूसेज पार्ट ऑफ इट. ठीक है, तो उसमें जो है, जब हम ब्लॉकचेन के बारे में बात कर रहे थे और एग्जैक्टली जो इनका बिजनेस मॉडल है, तो वहाँ पर जो है ना, आई स्टार्ट इंट्रोड्यूसिंग द ब्लॉकचेन विद एन एग्जांपल की, जहाँ पर मैं खुद एक विक्टिम था जो है ना. ठीक है, जो इन्होंने अभी सारा जो बताया है ना, ठीक है, तो विदाउट गिविंग अ स्पेसिफिक एग्जांपल इन्होंने बताया ना, मतलब ऐसा होता है. ठीक है, तो बिल्कुल मेरे ही साथ में हुआ था कि जब हॉस्पिटल हमने बना लिया, तो हमने सोचा कि यार यहाँ पर जो है ना, जो हमारा ऑब्जर्वेशन था कि सारे नर्सेज जो है ना, नर्सेज का बड़ा शॉर्टेज होता था, और नर्सेज हॉस्पिटल में भी शॉर्टेज है आज की तारीख में बॉम्बे में. ठीक है, प्लस अगर आपको होम सर्विस चाहिए ना, मेल नर्स की या फीमेल नर्स की, तो ये बिजनेस मॉडल यहाँ पर बहुत ही कम है बॉम्बे में जो है ना. ठीक है, और नॉर्मली जो नर्सेज आती हैं, वो अगर आप देखेंगे हमारा साउदर्न बेल्ट जो है ना, वहाँ से काफ़ी लोग जो है ना, वहाँ पे ट्रेंड अच्छा है, मतलब जो है ना केरला वगैरह से. तो अब जैसे हमारे जो हॉस्पिटल हैं, वहाँ पर सारे जो नर्सेज हैं वो उस रीजन से हैं. ठीक है, तो बड़ा चैलेंज होता है ना, अगर किसी को हायर करो तो ना, यू टू प्रोवाइड द अकोमोडेशन ऑल्सो. तो हमने कहा कि वाई कॉन्ट वी ट्रेन नर्सेज इन मुंबई जो है ना. ठीक है, एंड देन वी स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट स्टार्टिंग ए नर्सिंग कॉलेज. ठीक है, और तो आई रेज द इन्वेस्टमेंट फॉर दैट जो है. ठीक है, और उसके लिए पहली चीज़ ये होती है कि भाई यू टू बाय अ लैंड. तो जो इंस्टीट्यूशनल का रिक्वायरमेंट होता है ना, जैसे बताएं रूल्स एंड रेगुलेशन, ठीक है, कि मिनिमम आपको 3 acres ज़मीन चाहिए होती है मिनिमम. ठीक है, उससे कम पे आपको अप्रूवल नहीं मिलता है. तो अब बॉम्बे में 3 acres ज़मीन तो बड़ा मुश्किल होता है ना. ठीक है, तो हमने पनवेल में जो है, पनवेल और पेन के बीच में जो है ना, एक अच्छा सा लोकेशन पे 3 acres ज़मीन ली जो है ना. ठीक है, और उस वक्त जो है, ठीक है, जो मार्केट रेट था, ठीक है, एंड रियल इस्टेट इज़ अ वेरी सिंपल एग्जांपल ना, हम सबको समझते हैं ना. ठीक है, तो वहाँ पर उस वक्त जो है रेट काफ़ी हाई थे, मतलब जो है ना अराउंड 6 crores पर एकड़ का रेट था. ठीक है, तो देखना चाहिए तो मतलब भाई 18-17 crores का रेंज होता है बोल के. ठीक है, वी गॉट अ प्रीटी गुड डील जो है ना, हमको किसी ने 8 या 9 crore में दे दिया, बड़े खुश हुए ना. बड़ा अच्छा लगता है ना व्हेन यू गेट समथिंग इनटू चीप डील है ना, या सेल में जब हम कुछ खरीदते हैं, बड़ा अच्छा लगता है ना, सस्ते में मिल गई चीज़ें ना, भाई उसकी वैल्यू, बाकी लोग जो है वो 17-18 crore में ले रहे हैं, हमको 8-9 crore में मिल गया, बोले सेलिब्रेटेड राइट. बड़ा अच्छा सक्सेस मिल गया भाई, अच्छी डील मिल गई जो है ना. हो गया, जो होता है ना रजिस्ट्रेशन होता है, स्टैम्प ड्यूटी होती है, और यहाँ पर क्या 7-12 वगैरह होता है ना, वो सारी चीज़ें हो गई. ठीक है, वी स्टार्टेड द नेक्स्ट स्टेप कि अब इसको जो है ना, हम लोग जाकर जो अप्रूवल का पार्ट होता है एजुकेशनल डिपार्टमेंट में, वो करते हैं. अब जब भाई वहाँ कंसल्टेंट ने जब फाइल सबमिट की, तो ये मालूम पड़ा भाई कि ये ज़मीन आपकी नहीं है. व्हाट, ये ज़मीन हमारी नहीं है? अरे भाई ये देखो, ये रजिस्ट्रेशन के पेपर है, ये 7-12 पेपर है, ये हमारे फ़ोटो भी लगे हुए हैं भाई, बायर और सेलर के, राइट. तो उन्होंने बताया कि भाई नहीं, ये देखो ओरिजिनल बायर कोई और है. जब हमने इन्वेस्टिगेट किया, तो ये मालूम पड़ा कि जो हमारे सेलर थे, वो हम जैसे लोगों को, कम से कम 3 लोगों को और जो है ना 9-9 crore में बेच चुके थे.
तो वी वेयर दी फोर्थ बायर ऑफ द सेम लैंड, ठीक है, जो हमको भी वही दाम में. तो अल्टीमेटली वट एवर चीटिंग या जो भी है, अब ये जो सिचुएशन हुई कि भाई डिजिटलाइज है ना, जो लैंड डिपार्टमेंट में आप जाते हो, वहाँ बैठते हो, आपका फ़ोटो खींचता है ना, आपका वो थंब इम्प्रेशन होता है, ठीक है, और सारी चीज़ें जो है कंप्यूटर रिकॉर्ड में होती है, बट स्टिल पीपल आर एबल टू चेंज द डॉक्यूमेंट ना, और एक कर रहे हैं, दूसरा कर रहे हैं, तीसरा कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, वो जो रेवेन्यू आ रहा है वो अलग चीज़ है, लेकिन ये चीज़ गलत हो रही है ना, राइट, ठीक है. तो इसको आप कैसे इसको जो है ना रोकोगे, तो वहाँ पर जो ब्लॉकचेन की जो टेक्नोलॉजी है, ठीक है, कि एग्जिस्टिंग केस में क्या हुआ कि ये सेलर है, मैं बायर हूँ, हम गए लैंड डिपार्टमेंट में, हमने अपना अपना फ़ोटो दिया, साइन किया, ठीक है, एक प्रिंट आउट मुझे मिल गया, एक इनको मिल गया, जो सॉफ्ट कॉपी है ना वो वहाँ के मशीन में रखी हुई है, राइट, हमारे पास में तो हार्ड कॉपी है, हम तो अपने पास में लेके रखे हुए हैं, वो कब चेंज हो रहा है, किसको जा रहा है, मुझे मालूम पड़ रहा है, बिल्कुल नहीं मालूम पड़ रहा है, ठीक है. यहीं पर जो ब्लॉकचेन जो है ना आके जो फिक्स करता है, एक तो इन्होंने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की बात की, ठीक है, और दूसरा जो एक कंसेप्ट है ब्लॉकचेन में जिसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर. डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर जो होता है कि भाई अब वो जो कॉपी है ना, ठीक है, लेजर खैर एक पता है मुझे फाइनेंस का वर्ड आ गया है, बट इसको इस बिजनेस सिनारियो में वही कंसेप्ट यूज़ कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड का कंसेप्ट यूज़ कर रहे हैं. दो जब ब्लॉकचेन आया था ना तो उन्होंने वो डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर यूज़ कर लिया, बट जो डिस्ट्रीब्यूशन का जो कंसेप्ट है, डिस्ट्रीब्यूटेड कंसेप्ट जो है ना, कि अब वो जो कॉपी है ना, ठीक है, जो उनके डिपार्टमेंट के कंप्यूटर में है, अब वही कॉपी इनके पास में भी रहेगी एज अ सेलर, मेरे पास में भी रहेगी एज अ बायर, मेरा कोई लॉयर है उसके पास में भी रहेगी, कंसल्टेंट के पास में भी रहेगी, ठीक है. अब अगर किसी एक को भी इसको मॉडिफाई करना हुआ, ठीक है, नाउ आई नीड द अप्रूवल फ्रॉम एवरीवन, आई कैन नॉट मॉडिफाई माय कॉपी विदाउट द अप्रूवल फ्रॉम एवरीवन हु इज इन द नेटवर्क. उसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर का जो कंसेप्ट है कि जब तक सब लोगों ने नहीं हैंडशेक किया मैं इसको चेंज नहीं कर सकता. तो अब अगर जो लैंड डिपार्टमेंट है, अब अगर उनको चेंज करना हुआ विथ ब्लॉकचेन नहीं कर सकते ना, क्योंकि अब उनको ये है कि भाई जैसे अगर वो चेंज करने गए, अ मैसेज विल कम टू मी कि भाई देयर इज अ चेंज इट इज गोइंग टू हैपन, एक चेंज होने वाला है, आप उसको अप्रूव कीजिए. आई विल नो कि भाई ये क्या कर रहे हो, प्रीवियस केस में क्या हुआ, हम आराम से बैठे रहे, खुशियाँ मनाते रहे और भी लोग मनाते रहे, है ना. तो उसको सॉल्व करने के लिए इनका भी जो बिजनेस मॉडल था और जो कंसेप्ट था ब्लॉकचेन का, तो इन्होंने उसको इंट्रोड्यूस करके आगे बढ़ने का बात किया. ठीक है नाजरीन, आज के हम इस सेशन नंबर 2 मार्केट रिसर्च में हमने ये देखा कि मार्केट रिसर्च किस तरह की जाती है, क्यों की जाती है, और इसमें प्राइमरी रिसर्च, सेकेंडरी रिसर्च किस तरीके से की जाती है, एक केस स्टडी के साथ में हमने इसे समझा. अब आप मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अब हमारे मुलाकात नेक्स्ट सेशन में होगी. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.